So hi everybody, here I am. यहाँ मैं भैरव निवास में हूँ. बहुत incredible property है ये, बहुत beautiful. It's lovely out here as you can see. Lot of people and amazing place as you can see. And ये है बहुत पुरानी गाड़ी जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ. ये है 1940 की कार है. Amazing, really lovely. And अब मैं फोर्ट देखने जाऊँगा. going to go see the fort and then maybe see the camel festival. And yeah, amazing. Let me talk to भैया. और भैया क्या हाल है आपका? कैसे हो आप? क्या हाल है भैया? तो भैया गाड़ियों के एक आप कब से काम कर रहे हो यहाँ पर आप? 15 साल से। 15 साल से. कैसा लगता है आपको भैरव निवास? बहुत गुड लगता है। बहुत ज़बरदस्त जगह है. देखिए यहाँ बहुत बढ़िया रेजिडेंस है. सामने सामने किला है. The fort out here और ये है entrance. So if you come out here, तो ज़रूर यहाँ आइएगा. You'll have an amazing time. Thanks for watching guys. Cheers. Bye.